कोई नशा सा धड़कन पे छाए, कोई नशा सा धड़कन पे छाए। धीरे धीरे से हौले हौले। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ड्राइवर यूनिट को क्लियर कैसे बजाएं। इसके पहले बता दें कि आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले डीजे से रिलेटेड वीडियोज आप तक सबसे पहले पहुंचें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे कि बिना मिक्सर के ड्राइवर यूनिट को कैसे बजाया जा सकता है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते वीडियो को करते हैं शुरू। हम लोग लिए हैं एक एम्पलीफायर जो कि आहूजा BR-2250 है और एक मिक्सर जो कि स्ट्रेंजर की ओर से है, SM-120 मॉडल का है, और लिए हैं 2 पियानो यूनिट जो कि 60 वाट का है। दोनों को पैरेलल कनेक्ट किए हैं जिससे हमारा 8 ओम बनता है और हम इसको 8 ओम पे ही चलाने वाले हैं। कॉमन के लिए हमने ब्लू वायर यूज किया है और हमने इसका ड्राइवर यूनिट के साथ कनेक्ट कर दिया है, और रेड हमारा रेड में कनेक्ट किया हुआ है। चलिए एम्पलीफायर और मिक्सर दोनों को ऑन करते हैं। वोल्टेज हम 230 पे रखेंगे। पहले हम मिक्सर के साथ टेस्ट करने वाले हैं, उसके बाद विदाउट मिक्सर टेस्ट करने वाले हैं। गाना चालू करेंगे। ने पागल मुझे किया गोरिया, ने पागल मुझे किया गोरिया, चुराना मेरा जिया गोरिया, चुराना मेरा जिया। जैसे कि देखा आपने, मिक्सर के साथ हमारे ड्राइवर यूनिट्स की साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ रही थी। अब विदाउट मिक्सर देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस होता है। कनेक्शन हमने चेंज कर दिया है, टेस्ट करते हैं। जैसे कि देखा आपने, मिक्सर के साथ क्लियर बज रहा था विदाउट मिक्सर के मुकाबले। इससे पता चलता है कि मिक्सर के साथ ड्राइवर यूनिट्स को क्लियर बजा सकते हैं। आपको अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में।